हाँ पत्ती नीचे नहीं सूखी अब तो वह ढाक दूँ पंडाल खपरा रख दूँ चारे से नहीं रोन दी जहाँ से निकली होता ही बस नहीं पाँव बस बने हैं तो कस के बस गई पड़िया तो रही प्रदीपन की छोटी पड़िया मतलब जाऊ बड़ी रही कोई कोई फोन लगा के बता कि बांधी आप खुद निकाल इसकी खुद निकाल इसकी वाह गोलू तो बताए हुई फोन लगा के अब बता रहा हूँ काम ना ढील ले तो क्या कहते आज आ गई नहीं बता देते हाथ पांव तोड़ के बैठार दे हुई समझे कसना निकाला ठीक तीन जन जंग से बात बात से टिड्डी टाइप में है ना उताई जहाँ बीच वाई में आनी है हाँ उताई पास से मरियल टाइप में है ना पड़िया पड़िया नहीं बाड़ी रही कोई